तो फ्रेंड्स, टाटा नैनो में साइलेंसर के पास आवाज़ आने का मुख्य कारण ये हो सकता है, आप साइलेंसर के ऊपर एक कवर दे सकते हैं। ये एक सेफ्टी के लिए देता है। ये एक गाड़ी में एक टाइप का दिया हुआ है। मेरा तो पूरा सॉलिड वाला दिया है, लेकिन मैं इसके पहले मेरे पास जो गाड़ी था उस गाड़ी में हम लोग देखेंगे तो ये जाली टाइप का दिया है, मैश टाइप का दिया है। तो वो क्या है, थोड़ा डेलिकेट है। वो गाड़ी रनिंग होते समय ये वाइब्रेट होने लगता है, तब वो जाली टाइप का बहुत आवाज़ करने लगता है। इसलिए ये भी एक कारण हो सकता है। अगर चाहिए तो ऐसा वाला एक सेकंड हैंड गाड़ी में कहीं पे आपको मिलने से उसमें आपके गाड़ी में इंस्टॉल करने से वो आवाज़ नहीं करेगा। लोग देख सकते हैं ये बहुत स्टिफ है, ये तो आवाज़ करने वाला नहीं है। और दूसरा पॉइंट भी आपको बता देता हूँ। दूसरा पॉइंट में गाड़ी के बैक साइड साइलेंसर के पास आप लोग देख सकते हैं, इस जगह पे मेरे को बोल्ट